जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मैंने अभी अपने बर्ड्स को जो मैंने फूड तैयार किया था वो मैंने अपनी जावा को भी दिया है और मेरी जावा ये फूड खा रही हैं। ठीक है, जावा ये फूड इंजॉय कर रही है। ऊपर भी जावा है, ये फूड इंजॉय कर रही है। ठीक है, यहाँ ये देखें, ये फूड इंजॉय कर रहे हैं, खा रहे हैं ये भी फूड। ये भी माशाल्लाह फूड खा रही हैं। ये भी नीचे उतरेंगी, ये भी अपना फूड की तरफ जाएंगे। तो बताने का मकसद ये था कि आप अपने बर्ड्स को वो चीज़ दे सकते हैं जो ये शौक़ से खाते हैं। इनकी शौक़ का ख्याल रखेंगे तो बिलीव करें ये आपको बहुत अच्छा